बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग की हाल चाल सर पर पइयां दे। सुबह दे 6 बज गए ने और बच्चों का अज ना पहला दिन ने स्कूल का, समझ लो कि विलेज तो सिटी का। और अज जो मैं जाना पै रहा, लेकिन मैं डबल जैकटा थले ही पा रही और बूट भी अज ना पाए ने, थोड़े जे गर्म। बच्चे हो रहे ने जी तैयार और बच्चों वास्ते नाश्ता पानी जो है ना बन रहा और कहवा जिहड़ा ना बनाया, क्योंकि सर्दियां जिहड़ियां ना काफ़ी ज़्यादा हैगी और रात नूं काफ़ी ज़्यादा सर्दी हैगी सी। सर्दी दिन दा कहवा अच्छा हुंदा, कहवा ही नाल बनाया मैं जिहड़ा ना कहवा मसलन जिहड़ा ना पीण लग्गिया। और बच्चे पीण गए जी चाय, मैं देखो नाल चाय भी बनाई है। और अब्दुल वहाब जी सुबह सुबह की कर रहे हैं, हैं की हो रहा है? और बेगम साहिबा नूं गुड मॉर्निंग, पहला दिन घर दे विच मुबारक। और बाकी नन्ना मुन्ना मेहमान जिहड़ा ना साडा सो रहा है, ए देखो ए टोपी पाई हुई है, सो रहा है। हाले असी फेस की सदन हाले नहीं विखाणा सी, हाले विखावांगे फेस इहदा तुहानूं 2-4 दिन ठहर के, थोड़ा जिहा वड्डा हो लवे। हीटर चलिया, सुकून आपदा मौजा लुटा। हां जी, ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸੌ ਰਿਹਾ। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕਮਰੇ ਠੰਡੇ ਦਾ ਭਰਨਾ ਹੈ, ਇਤਨਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਗ ਉਗਬਾਲੀ ਆਈ ਨਾ ਤੂੰ। ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਇੰਨਾ ਇਸ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਰਦੀ, ਉਹ ਨਾ ਪਰਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਰਦੀ ਹੈ। ਚਲੋ ਇਸ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਰਦੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਇਵੇਂ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਉੱਥੇ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਮਰੇ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਗਰਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਕਮਰਾ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਖੁਸ਼ਕ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਇਹਦਾ ਫਰਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਹੀ ਖੁਸ਼ਕ ਹੈਗਾ ਸੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੁੱਕੜ ਬੋਲਿਆ, ਕੁੱਕੜ ਇੱਥੇ ਟੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੁੱਕੜ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਆ, ਉਦੋਂ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਕਰ ਲਵਾਂਗਾ। ਐ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੁਰਗਾ ਇਸ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਸਾਡਾ। ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਨਿਜ਼ਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਸਮਾਨ ਵਗੈਰਾ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਦਰਮ ਬਰਮ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉੱਧਰੋਂ ਆ ਕੇ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਕੂਲ ਦਾ ਵੈਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁੱਕੜ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਜ਼ਾਨਾ ਦੇਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬੈਗ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਮਾਨ ਦੀ ਸੈਟਿੰਗ ਵਗੈਰਾ ਔਰ ਕਮਰਿਆਂ ਦੀ ਸਫਾਈ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਕਰਾਂਗੇ। 8:30 ਵਜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਸਕੂਲ ਲੱਗਦਾ, ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਔਰ ਬੱਦਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨਾ ਬੜੇ ਗਹਿਰੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਨਜ਼ਰ ਹੀ ਆ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ ਬੱਦਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨਾ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੋਇਆ ਸੀ ਇਸ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲਾਈਟਿੰਗ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਆਸਤਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਔਰ ਇਸ ਕਮਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਰਦੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਕਮਰਿਆਂ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਵੇਂ ਕਮਰੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਫਰਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਗਿੱਲੇ ਹੈਗੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਰਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਬਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਪਾਣੀ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਖੁਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ, ਚੁੱਲ੍ਹਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਸੁਬੋ ਸੁਬੋ ਦਾ ਜੀ ਕੈਸਾ ਮੰਜ਼ਰ ਹੈ, ਆਸਮਾਨ ਦਾ ਰੰਗ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੜਾ ਅਜੀਬ ਜਿਹਾ ਹੋਇਆ ਖੜਾ ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ, ਇਸ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਸੂਰਜ ਨਿਕਲਣਾ ਨਾ ਸਾਹਮਣੇ। 7:15 ਇੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਨਿਕਲਾਂਗੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਸਕੂਲ ਲੱਗਦਾ 8:30। ਗੁੱਡ ਮੋਰਨਿੰਗ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਹੁਣ ਸੁਬਹ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ ਦਾ ਮੌਸਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਪੂਰੇ ਅਸਮਾਨ 'ਤੇ ਬੱਦਲ, ਕਾਂ ਵਗੈਰਾ ਉੱਡ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਇਸ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਬਾਰਿਸ਼ ਮਹਿਸੂਸ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਜਿਸ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਪੱਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਸਾਰਾ ਚਿੱਕੜ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਔਰ ਬੱਚੇ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਚੱਲੀਏ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਚਲਾਇਆ ਨਾ, ਅਤੇ ਕੀ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵਿਚਾਰੇ ਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਦਵਾਵਾਂਗੇ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਸੂਰਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਨਿਕਲ ਆਇਆ, ਔਰ ਇਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਕੋਚ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਵਾਲੀ ਕੋਚ ਹੈਗੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ, ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੂਸਰੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ, ਨਹੀਂ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਹੀ ਕੋਚ, ਇਸ ਕੋਚ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਜਾਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਈ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਇਹੀ ਸਕੂਲ ਵੈਨ ਹੈਗੀ ਔਰ ਰੋਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ।
सारे अच्छी दिखा दे भी एक असं कि कलोनी चाहिए जी। यह कलोनी का ना है जी जीवन सिटी और काफ़ी साफ सुथरी क्लीन हैगी सी, जबरदस्त रिहायश इतने साड़ी और माशाल्लाह काफ़ी अच्छे दिन गुजरे ने इतने। और इतने अगे नाल ही बच्चों का जो है स्कूल है इस कलोनी के अंदर ही। और यह सामने दुकाना है जितों से समान वगैरह करता लैके जाते हैं सारी चीज़ें जगह मिल जाए। स्कूल छड़ के मैं पहुँच चुका जी घर। सारे तो पहले मैं हम करा घर की जी सफाई उपर वाली साइड से को मुर्गिया की विठा वगैरह है कि सो सफाई करनी उपर वाली साइड से और थले वाली साइड तो झाड़ू पोचा मार के जरा जावे ताकि अगे भी जिंदगी कदम कोई सिटी बंदा आए तो कोई जरा चाहे तो घर मसा रहने को दे दे इन्हें कहते कि पता नहीं किस तरह के बंदे आ गए कार्य कर तो मार के जेटन चले गए बंदा अच्छा नहीं लगता। घर की टोटल झाड़ू वगैरह मार के सफाई करके जेटा कहना जावे और मेरिया चबाड़ियाँ हिलदियाँ नहीं ठंडी हो एक तो दस्ताने जेड़ा भुल गया उधर घर के लैके आने से आदि नहीं कच का समान हाले तक इतने प्यो जो टुटन वाला है ना भी टुट जाता है रस्ते दे लैके कोई नहीं गए से अज जो लै जावे कुछ उपर वाली साइड से लाइटा वगैरह पईया ने ये कुछ साड़िया लाइटा है उस जगह पर ला देवे तो अपन जड़िया ला के लै जानिया ने और पंखे वगैरह भी जेडे ना लाने ने ते करने सारे तो पहले जो है फोन करने उधर एक रक्षे वाले ताकि फ्रिज लैके जानी एक साड़ी तो फ्रिज पई है UPS पे एक पंखे वगैरह ने और कोई परदे वगैरह उपर जी पौड़ी पई है एक जो फोम ही इतने पिया होया तो फोन करने मिस्त्री इलैक्ट्रॉनिक वाले बिजली वगैरह जो काम करता है तो आ जाएगा रक्षे के नाल ही एक तो पंखे वगैरह उनके को ला के इतों ला लवेंगे तो दूसरा नाल उधर उस घर भी जाएगा UPS भी उसे इंस्टॉल करके दे देगा तो पंखे वगैरह ला के दे देगा इस घर का भी काम हो जाएगा उस घर का भी जो काम हो जाएगा। दो जड़िया ने जैकट पाई हुई किसी ने मजाक नहीं करना सर्दी जी काफ़ी सारे दा लग रही उत्ते छाते आ गया मैं एक तो बदल माशाला जोड़ा ना आसे पासे होने शुरू हो गए हैं पहले तो ना बड़े गहरे बने हुए सी सूरज जेड़ा ना रोशनी अज होगी और यह वाली जी पौड़ी है ना ये लैके चलिया मैं थले तो उस अलावा ये थले रख के तो बाकी ना उपर वाली साइड तो सारी जी सफाई करने मैंने वेख्या होना है कि तकरीबन 6 महीने हो गए होने जो इतने आया तुम गुड मॉर्निंग सुबह 6 बजे उठाया नहीं पहला दिन पेंट गया तो 6 बजे सुबह जेड़ा कहना उठना पै क्योंकि मैं समझना कि बच्चे अगर पैदा से किते ने ना चाहे साढ़े को 5 बच्चे काफ़ी सारे बहन हुए कहते हैं कि 5 बच्चे ने तो 6 बच्चे ने 10 भी होवन ना तो मैं अलहमदुल्ला बच्चों की जेना जिम्मेदारी जेना चाह सकना ऐसी कोई गल नहीं है और मैं बच्चों समझ लो कि स्कूल भी लैके आता है कोई मसला कोई नहीं है तो बाकी उन्होंने वैन का जो रस्ते में आ रही थी ना उही स्कूल वैन है उन दिन रबता करने ना सफाई वगैरह करके तो रक्षा वाले ने फोन कर दिता वह भी आ रहा मिस्त्री भी आ रहा उन दान तो पहले पहले वो जिहड़ा कोच वाला हैगा कि मतलब बच्चे लै आंदा स्कूल दे उंदे नाल भी जिहड़ा गलबात कर लैंदे आ ताकि सुबह ना बच्चे जिहड़ा कोच जा जावणगे ते इह वी जिहड़ा टेंशन खत्म होवेगी ते बाकी वैसे कह रहे हैं 10 बच्चे बाकी अलहमदुल्ला 5 बच्चे साडे कोल हो गए ने अल्लाह पाक का शुक्र है 3 बेटे हो गए 2 बेटियां हो गई अल्लाह पाक का लखां ते करोड़ां का शुक्र इन्हां दी अच्छी तरीके मुस्तकबिल बनावांगे इन्हां दा अच्छी तरीके इन्हां दी परवरिश करांगे अल्लाह पाक इन्हां दी जिहड़ी जिंदगी करे सारे पिंड वालियां नूं दुआ करनी ते बाकी बच्चे 5 साढ़े को माशाला काफ़ी ने साड़ी समझ लो कि फैमिली जी ना कंप्लीट हो चुकी है तो हूँ चलें ही जाना जाते जाते पहली बारी जरा ना आख पहली बारी कह रहे आखिरी बारी छत ही चढ़ जाइए। सूरज अंदर वाली साइड तो बदलों पर चला गया और माशाला बदल किन्ने प्यारे लग रहे हैं क्या बात है। उधर तो जेड़ा कहना रात में बारिश हुई सी लेकिन इतने जेड़ा कोई बारिश वगैरह कोई नहीं हुई उमें जेड़ा ना खुश्क मौसम हैगा तो लेकिन बदल वगैरह इतने भी जेड़ा माड़े मोटे कल तो जेड़ा बनन लगे ने मिस्त्री तो रक्षे वाला जेड़ा कहना आ जाता है मिस्त्री ने रक्षे के बेच ही आना है उधरों पिंड वाली साइड तो ही तो वह आ जाता ना तो उस बाद जेड़ा कहना समान वगैरह लाएगा उन्नी देर तक मैं मकान मालिक ने जेड़ा फोन करना कल उन्होंने कर दिता सी कि कल असं जेड़ा अज जा रहे समान लैके लेकिन कल आवांगा मैं तो जो तुहाडा हिसाब किताब होया बाकी पैसे थोड़े बहुत मसलन अदल बदल होगा कोई 1000-2000 उन्होंने देना पेगा बस इन्ना ही होना या 1000-2000 उन्होंने मैं वापस देगा मैनू तो या मैं उन्होंने जेड़ा देवगा क्योंकि बिजली का बिल जो है ना अगर तो होया तकरीबन 7-8 हज़ार
बन गया बिजली का बिल, तो फिर समझ लो कि पूरे पूरे हो जाएंगे पैसे, ना मैंने उन्होंने देने नहीं पैसे तो ना उनके को लेने नसीब, सिर्फ उन्होंने चाबियां देवगा। तो अगर बिजली का बिल ज़्यादा होया 7-8 हज़ार तो फिर जो मैं पैसे जेड़ा देने पैने, बाकी कोई इतने सिक्योरिटी रात को होंगी उनका कोई होना 300 रुपया उनका होना सिक्योरिटी वाले का, और जो कूड़ा वगैरह सट्टा है उनका 300 रुपया उनका होना, बस 200-300 700-800 रुपया बनना है। तो कोई बिजली का बिल हैगा तो 30 हज़ार रुपये उनके लिए जो मेरा एडवांस जो खड़ा होया 30 हज़ार रुपये, तो वह सारे लाभ लू के कोई 1000-2000 का साडा अगर पिछा होना है, वो जिमें भी हिसाब किताब होया तो तुम दसागा भी इतने लाए दिते पैसे से, तो बाकी होया तो जो सिक्योरिटी किस दिन मालिक मकान है जिन मुलाकात आ जिन करा मुमकिन होया तो सारा झाड़ू दे के सफाई जी ना पानी मार के कर दी है बिल्कुल। ऐसे तो नज़र भी आ रहा होगा पानी वगैरह बिल्कुल सारी सफाई हो गई। ए कमरा चेक करो जी बिल्कुल हूँ तो वे ना ऐना नज़र आ रहा है, इन विठा वगैरह ना बहुत ज़्यादा है सारिया चक दियाँ। हाँ ही रक्षे वाला भाई आया है, तो रक्षे वाले भाई के नाल ही मिस्त्री आना सी रक्षे के हाले तक काफ़ी इंतजार किया हाले तक कोई नहीं आए हैं, और घर के कला जो बोर हो रहा है इस करके मैं किया फोन जरा ना रस्ते में आ रहा सी बच्चों लैके मसल स्कूल वैन उन्हें गल हुई एक बाई नाल पता नहीं उही होगा या कोई होर है तो मैं पता नहीं, लेकिन वो इतने लारी अड्डे के ही खड़ा कर रहा मैं, और उन दिन चल के जो पैसे वगैरह मुकाने के तीन बच्चे है साढ़े छोटे व्डे तो हैं कोई नहीं छोटे ने, तो तीन बच्चों के आन जाने किन्ने पैसे लोगे अगर मुनासिब उनके ना मेरी मुक गई तो इन शाला सुबह ना बच्चे जोड़े है ना लैबा भी आएगी तीनों बच्चे जो कोच इतने लैके भी आया करेगा और वापस भी लैके गया करेगा उत्थे घर छड़ भी आया करेगा, ये काफ़ी अच्छी सहूलत है। दूसरी गल कि बच्चों का ट्यूशन जोड़ा है ना वह भी पढ़ा के लैके जाएगा, ट्यूशन भी इतने तो स्कूल भी इतने पढ़ा के लैके तो छड़ के फिर आया गया करेगा, काफ़ी जिम्मेदारी का काम है और पैसे अगर मुनासिब उन्हें लै ले तो फिर जो साड़ी गल बन जाएगी। बाकी चलने मिस्त्री तो वैसे जो रक्षा लेट आएगी शायद उन्नी देर तक जो उधरों गलबात जो कर रहे हैं, मैं कुदरती आना ही समान वगैरह लैके जाना सी ते रोज़ आना जाना मोटरसाइकिल तो जो बच्चों का स्कूल ना नामुमकिन है, बहुत ज़्यादा सर्दी है बारिश वगैरह भी हो सकती सो मौसम खराब भी हो सकता है, इस करके कोच या कोई चीज़ ना लवानी लाजमी है। तो पहले मैं तुम दस देव सारे भैन भाई जो आते हैं तुहानू इस तों इलावा जिहड़ा नूं कोई मिस्त्री भी नहीं लभदा जिहदे कमेंट करदे ने भी जिहड़े पासे जीवे ना अइयो मिस्त्री भी सानूं भी कहिंदा है, असल जे सारे पासे काम कर लैंदा मतलब इलैक्ट्रॉनिक दा भी पानी दी वायरिंग जिहड़ी है ना वाशरूम वाला वह भी ते बिजली दी वायरिंग भी मिस्त्रियां वाला काम भी सारा ही कर लैंदा। इतने हम इस करके बुलाया है कि समान वगैरह पढ़ना से इतों ही पढ़ लवेंगे, दूसरा ये समान ले जा के घर के लाना भी है तो मेरे को लगना कोई यूपीएस उस घर में इंस्टॉल भी करना है, तो इस करके पूरी दिहाड़ी रखा नाल जाएगा इतने बल्कि तुम चले जाए या मैं बाद आ जावगा की ख्याल है चले जाओगे क्योंकि बच्चों होनी है जी छुट्टी 1:30 बजे तो बच्चों मैं लैके नाल जाना है तो या 1:30 बजे तक इंतजार कर लवेंगे। उस अलावा मैं क्यों उन्होंने की कहते हैं कोच वाले भाई ना मेरी गलबात हो गई है पैसे लेकिन उन्हें ज़्यादा लाए ने काफ़ी सारे, तो लेकिन जिनी देर तक कोई होर बंदोबस्त अच्छा जहाँ नहीं होंगे उन्नी देर तक जेड़ा काम चलावे सुबह ना बच्चे जोड़े हैं ना जी वैन आ रही थी रस्ते तुम विखाई थी उही जी है ना वैन ना आएगा से पौड़ी जी ना मैं थले लैके चला गया बल्ब लाने याद ही कौन रहा और दो बल्ब ला लेने यूपीएस थले चला गया बैटरी चक के लै जाने और आखिरी बल्ब जोड़ा इतने रह गया बस लो जी तीन बल्ब नवे अपन थोड़े बहुत ही लैने पाने पांच ने बल्ब ने पांच इस तरह दाइटा ने ते परले कमरे दे मेरे ख्याल साढ़े रेंदे ने बल्ब दो पांच ही बल्ब रेंदे ने पांच पूरे हो गए तीन कमरे ने बल्कि दो कमरे ने ते बल्ब मेरे ख्याल तीन चाहिए दो दो एक्स्ट्रा ने अपने को बल्ब दो ज्यादा ने रख देंगे कदे जेड़ा सड़ के तो जेड़ा काम आवे बिजली का सारा समान जेड़ा ना ला रहे और एंड ते जेड़ा ना एल सी डी वाली पत्री जी भी ला लैनी यह भी ला लैनी जेडे लगे हूँ होम जहा बने हुआ है बल्कि रहन दे भी लगे रहन आपां इन्हां की करना है पंखे वगैरह सारे ला ले सी इन्हां पंखे नूं खोलना है और इस तों इलावा बल्ब इन्ने सारे जेड़े होए पए ने हुण नवें घर दे विच उत्थे लग जावणगे सारे बल्कि इजाफी ने लाइटां इजाफी ने साडे को माल्टे लैके आंदे सी मैं कहा चाह पानी का तो इंतजाम है कोई नहीं माल्टे मिस्त्री नूं जेड़ा ना खवावांगे और रोटी पानी का इंतजाम जेड़ा ना करांगे उधर जेड़ा ना घर जाके
अलहमदुल्ला समान जेड़ा ना सारा लोड कर लिया और मैं सिर्फ इंतजार कर रहा मकान मालिक का वो आवे तो असी जाइए क्योंकि एक तो किराए बारे गलबात करनी दूसरा उन्होंने जेड़ा ना चाबियां देनियां मकान दियां और मकान जेड़ा ना चेक कराना कोई 100 बार का घाटा होना तो फिर वो असी गलबात जेड़ा ना कर लवेंगे इस करके उन्होंने कर इंतजार बाकी साढ़े लोग बिल्कुल सारे समान जेड़ा ना चाह के बच्चे लोड कर दिता है बाकी यह वाली लकड़ा वगैरह पईयां ने दिल किया रख ली लेकिन फिर मैं क्या ये लकड़ा उन्होंने किचन दी है ने लेकिन उन्होंने मना तक नहीं किया उन्होंने कहा तुम भावें बाल लो लेकिन उन्होंने अमानत हैगी इतने जेड़ा असं छड़ के जा रहे हैं क्योंकि सानू साढ़े हिस्से में आदि भी नहीं तो बाकी माड़े मोटे बर्तन रह गए हैं या पौड़ी रह गई बस घर तो असं जा रहे हैं साडा जिहड़ा ना पेट्रोल मोटरसाइकिल का रस्ते दे विच जिहड़ा ना खत्म हो गया और पेट्रोल पंप ही जिहड़ा ना नज़दीक है इत्थों जिहड़ा ना पवाने आ लेकिन इहदी जिहड़ी चाबी है ना वो घर बोले आए सी ते लेकिन ना इहदा लाक सानूं तोड़ना पिया वेख के अलहमदुल्ला जी घर पहुँच आया और सुबह का नाश्ता किया हो रोटी कोई नहीं खाई हुई खाली मैं ही नहीं समझ लो कि बच्चों ने भी जिहड़ा ना कोई नहीं खाई हुई लेकिन घर में पक्की हुई सी रोटी लेकिन बच्चे खा रहे हैं और मेरी रोटी जी ना मिस्त्री बाई ने जो भेजा से वो भी बेचारे नाल भुखे ने मिस्त्री बाई भी और रक्षा वाला कह रहा है मैं तो जो सुबह खा के आया मिस्त्री बाई कह रहा है मैं भी नाश्ता किया हुआ और उन्होंने होटल से भेजा मैं पक्की पकाई जी लैके उस होटल तो उही चने पुराने और अज करद जी ब्लाग इतने खत्म और आंदा ना समान वगैरह तो जोड़ना सारा समान उस तो इलावा वायरिंग वगैरह बिजली की काफ़ी सेक करानी है रोटी पानी खाना है लेकिन हर टाइम मेरे ख्याल 3 बजे ने 5 बजे दिन लग 2 घंटे पैने दिन दे और मैं कहना रात के 12 ही बज गए ना तो टोटल जिन्ना क बिजली का काम करावाना वह भी करवा लेना उस तो इलावा समान वगैरह टोटल रातों रात जोड़ना है।